गुड इवनिंग प्रियांशु भैया। गुड इवनिंग सर। आप कैसे हो? सर हम अच्छे। वेरी गुड। आज प्रियांशु टॉयज कलेक्शन लेके आया है बच्चों के लिए, और प्रियांशु अच्छी मेहनत कर रहा। इसको गाड़ियों का शौक है, कई प्रकार का कलेक्शन इसकी टेबल पे रखा हुआ। बड़ा होकर के ये इंडस्ट्रीज उद्योगपति बनेगा और इंडिया के लिए अच्छी अच्छी गाड़ियाँ बनाएगा। और इसका लक्ष्य है कि मैं ऐसी गाड़ी बनूंगा जो आम आदमी खरीद सके। इसको गाड़ियों से बहुत प्यार है। ओके, स्वीट क्लैपिंग। ओके, स्टार्ट। देखिए इसका कितना कलेक्शन है। प्यारे बच्चों, आज हम इंजीनियरिंग के बारे में सीखेंगे कि बच्चों के लिए टॉयज कितने जरूरी है। टॉयज जरूरी है, पढ़ाई के साथ साथ मनोरंजन के रूप में टॉयज कलेक्शन बता रहा है प्रियांशु। बहुत ही अच्छी सोच है। यह है लैम्बोर्गिनी। गुड। इसकी प्राइस है 20 लाख। गुड। नेक्स्ट। यह है रेनॉल्ट डस्टर। इसकी भी प्राइस है 20 लाख। गुड। यह है मॉन्स्टर ट्रक। गुड। और ये 1 करोड़ 1 करोड़ कॉस्ट। वेरी गुड। नेक्स्ट। ये है पोर्शे। गुड। इसकी लगभग प्राइस है 5 करोड़। गुड। ये है ट्रक। ये ट्रक लगभग 50 लाख। गुड। यह है BMW। वेरी नाइस। BMW देखिए, बहुत ही अच्छी गाड़ी, इसको पसंद है, ये खुद पसंद करता है। बड़ा होकर BMW गाड़ी लाएगा। यह है BMW। इसकी प्राइस है 10 लाख। वेरी गुड। 10 करोड़। स्वीट। यह है ट्रक और इसकी भी इसकी जितनी 50 लाख। गुड। अब ये क्या कहता है इंडिया के स्टूडेंट्स को? बोलिए। जो भी पढ़ाई में फर्स्ट आएगा उसे मैं ऐसी एक गाड़ी दूंगा। जो बच्चा इंडिया में पढ़ाई में फर्स्ट आएगा, नाम रोशन करेगा, उसको एक चमचमाती गाड़ी ये गिफ्ट करेगा। कौन सी गाड़ी दोगे? सर वेरी गुड। भारत माता की जय। जय हिंद। जय भारत। गुड।